गंगा पके तेरे कचे तेर झूठे तेर सचे ते साम्हूं Vamos आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप सब अपना स्थान ग्रहण कर सकते हैं माननीय मुख्य अतिथि जी से मैं निवेदन करूंगा कि प्लीज आप भी अपना स्थान ग्रहण करें अगले पांच से सात मिनट में मैं विक्षम सॉरी छोटी सी आ, एक इंट्रोडक्शन आपके बीच में देना चाहूंगा कि जो ये जनरेशन ऑफ फार्मिंग है ई में क्या काम कर रहा है और अभी तक क्या उपलब्धि है समाज के अंदर ताकि स्पीकर चीजों को समझ सके और हम सबका मार्गदर्शन अच्छे से कर सके आपसे निवेदन है कि आप आने वाले पंद्रह से बीस बात ना करें और बड़े ध्यान से सुने से आप सभी का इंतजार कर रहे हैं बट आज का दिन बहुत खास है और एक नाटक के रूप में एक स्किट के रूप में एक प्ले के रूप में मैं आप सभी को ये इन्फॉर्म करना चाहूंगी कि हमारी टीम ने बहुत दिनों से मेहनत करके एक प्ले एक नाटक आप सभी के लिए यहाँ पर प्रिपेयर किया है सो so दैट आप सभी के लिए कुछ चीज़ें समझना और भी आसान हो जाए तो आप सभी का ज्यादा टाइम मैं यहाँ पर बिल्कुल नहीं लूँगी मैं सभी टीम मेम्बर से रिक्वेस्ट करूंगी जो भी प्ले को परफॉर्म कर रहे हैं आप सभी स्टेज के पास आ सकते हैं बाकी जो भी गेस्ट अभी भी बैक साइड में प्रेजेंट हैं आप लोग प्लीज़ अपनी अपनी सीट्स पर बैठ जाइए क्योंकि बहुत स्पेशल मोमेंट यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है एंड इस शाम में बहुत सारी स्पेशल बातें आप सभी के साथ शेयर की जाएंगी नॉलेज आप सभी के साथ शेयर की जाएंगी और जो एक मुहिम चलाई है जहर मुक्त भारत की वो हर घर तक पहुंचना बहुत जरूरी है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आजकल जो भी हम भोजन ग्रहण करते हैं उसमें बहुत सारा कैमिकल है ऊट जो घर हो गलत करा सो पहले मा ना दसदा भी बूटे क्यों हो रहे हैं है मिलता खा जो छाना छंड़, छंड़, नहीं है ठीक है सो इस करके अंत ज्यादा खाने पर अचक अभी जंगलों से नहीं रेंगे पर अचक मिठा तो मिलता ही है फिर जलों मिलना तो सारा ही चके जाते हैं ਉਹ ਮਾਇਨੇ ਸਾਡੇ ਗੱਲ ਇਮਪ੍ਰਿੰਟ ਹੋਈ ਹੋਈ ਆ। ਸੋ ਐਕਸੈਸ ਕੈਲਰੀਜ਼ ਮੜ ਕਿਥੋਂ ਰਹੀਆਂ ਹਨਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੋਈ ਚਰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਰਾਈਟ ਸੋ ਵੇਤਾ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਖਾ ਰਹੇ ਆ ਡਬਲ ਬਰਡਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 버ਗਰ ਪੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਆ ਜਲੇਬੀਆਂ ਲੱਡੂ ਜਿਦਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਸੀਗੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ weight ਆਪਾਂ lose ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬੇਸਿਕ ਸਿੰਪਲ ਰੂਲ ਕੀ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਆਮ ਦੌਰ ਦੇ ਲੋਕ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਭਾਰ ਘਟਾਉਣਾ